नमस्कार, अर्चना कायस्थ किचन में आपका स्वागत है। विंटर का सीज़न है, घर में छोटी मोटी बीमारियां लगी रहती हैं, तो आज उनकी होम रेमेडीज़ की बात करेंगे। विंटर में करीब करीब सभी को एक बार कफ की प्रॉब्लम होती ही है, तो सबसे पहले इसी की रेमेडी देखते हैं। टर्मरिक और सॉल्ट कफ में रामबाण का काम करता है। इसके लिए 1 पिंच सॉल्ट एक स्पून में लें। अब इसमें 1 पिंच टर्मरिक पाउडर ऐड करें। अब इन्हें फिंगर से अच्छे से मिक्स कर दें। सॉल्ट और टर्मरिक को 1 पिंच ही लेना है, इससे ज़्यादा नहीं लेना है। अब 1 कप गुनगुना पानी या ल्यूकवार्म वाटर के साथ इसको डिनर के बाद खाना है। इस बात का ध्यान रखें, एम्प्टी स्टमक इसको नहीं खाना है। अगर बहुत ज़्यादा कफ है तो लंच और डिनर दोनों के बाद आप इसको ल्यूकवार्म वाटर के साथ ले सकते हैं। पुरानी से पुरानी कफ में 3-4 दिन में ही आराम मिल जाएगा। दूसरी रेमेडी टर्मरिक मिल्क है। इसे भी आप कफ एंड कोल्ड में ले सकते हैं। इसे बनाने के लिए एक पॉट में थोड़ा सा पानी डालकर गर्म करें। अब इसमें 250 मिलीलीटर मिल्क ऐड करें और उसको बॉईल करें। मिल्क बॉईल हो गया। पैन में थोड़ा पानी डालने से मिल्क बॉटम में चिपकता नहीं है। फ्लेम को लो कर दें और अब इसमें 1/2 टीस्पून टर्मरिक पाउडर ऐड करें। टर्मरिक को मिल्क में अच्छे से मिक्स कर दें और इसे हमें 8 to 10 मिनट्स के लिए लो फ्लेम पर कुक करना है और बीच बीच में इसको स्टिर भी करना है। सिर्फ कफ एंड कोल्ड में ही नहीं, अगर आपको कभी चोट लग जाती है तो भी आप ये टर्मरिक मिल्क पी सकते हैं। अब इसमें 1 पिंच ब्लैक पेपर पाउडर ऐड करें और इसको भी मिक्स कर दें। ब्लैक पेपर पाउडर भी थ्रोट के लिए बहुत अच्छा होता है। बचपन में जब हम खेलते हुए गिर जाते थे तो अम्मा ये टर्मरिक मिल्क ज़रूर पिलाती थी। उससे बॉडी पेन में काफ़ी रिलीफ मिलता था। जब इसके ऊपर मलाई पड़ने लगे तो आप उसको चला दें ताकि ये मलाई मिल्क में अच्छे से मिक्स हो जाए। कफ एंड कोल्ड के अलावा ये एंटी इन्फ्लेमेटरी होता है। 10 मिनट्स हो गए हैं, मिल्क अच्छे से पक गया है। अब फ्लेम को बंद कर दें। अब इसको एक स्ट्रेनर से एक ग्लास में छान लें। टर्मरिक मिल्क के और भी बहुत सारे फायदे हैं। पावरफुल एंटीऑक्सीडेंट एंड इम्यूनिटी बूस्टर होता है। वुंड को हील करने में हेल्प करता है। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो इसमें थोड़ी शुगर ऐड कर सकते हैं। टर्मरिक मिल्क पीने का बेस्ट टाइम डिनर के बाद सोने से 1 घंटा पहले का होता है। एक तरह से टर्मरिक मिल्क हेल्थ का पूरा पैकेज है। तीसरी रेमेडी कफ के लिए जिंजर हनी की है। ये स्पेशली बच्चों के लिए है, लेकिन बड़े भी इसको ले सकते हैं। इसके लिए 2 इंच के जिंजर के पीस को ग्रेट कर लें। अब एक ग्लास का बोल लें, उसके ऊपर एक स्ट्रेनर रखें। अब जो जिंजर हमने ग्रेट करके रखा था उसको इस स्ट्रेनर के ऊपर डालें। अब स्पून से इसको अच्छे से प्रेस करें और प्रेस करके इसका जूस हमें निकालना है। देखिए जूस निकलने लगा है। इसको आप हाथ से भी प्रेस करके जूस निकाल सकते हैं या स्पून की हेल्प ले सकते हैं। जूस निकलने के बाद जो जिंजर बचेगा आप इसको चाय बनाने में यूज़ कर सकते हैं या वेजिटेबल में भी डाल सकते हैं। देखिए करीब 1 स्पून जिंजर जूस निकल आया है। अब इसे एक दूसरे साफ बोल में डाल दें और इसमें हमें 2 स्पून हनी को ऐड करना। इसमें पहले 1 स्पून हनी को डाल करके अच्छे से मिक्स करें। 2 से 3 मिनट कंटिन्यूअस स्टर करने से जिंजर जूस हनी में अच्छे से मिक्स हो जाता है। जिंजर हनी एंटी इन्फ्लेमेटरी होता है, इम्यून सिस्टम को बूस्ट करता है, कफ में रिलीफ देता है। जिंजर को इजीली पील करने के लिए एक स्पून की हेल्प लें या नाइफ के ब्लेड के ऑपोजिट साइड से पील करें। जिंजर हनी बनकर तैयार है। ये सारी दादी अम्मा की रेसिपीज हैं। होम रेमेडी रेसिपीज पसंद आई हो तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। थैंक यू।